अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बनाएंगे कोफ्ता बिरयानी। कोफ्ता स्पाइसी बिरयानी बनाएंगे, मज़ेदार बिरयानी होगी। और दोस्तों जिसके लिए मैंने कीमा ले लिया है, ये हाफ़ केजी कीमा है जो मैंने ले लिया है। इसको हम चॉपर में डाल के और बारीक करेंगे। इसमें डालने के लिए एक प्याज ली है मैंने और 4 से 5 हरी मिर्चें लिए, 4 जवे लहसुन के लिए, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया, जो मैं इसी के साथ डाल के पीस लूँगी। हाफ़ स्पून से कम दोस्तों मैंने पिसी हुई मिर्च ली है, इतनी ही मैंने कुटी हुई मिर्च ली है, थोड़ी सी हल्दी लिया, इसमें ज़रूरत नमक लिया, कबाब चीनी और पीपली भी इतनी ही पीस के ले ली है, और इतना ही मैंने सफ़ेद ज़ीरा पीस के लिया है, और इतनी ही मैंने काली मिर्च ले ली है। दोस्तों एक ही बराबर हमने सब चीज़ें ये ली हैं जो कोफ्तों में डलेंगी। दोस्तों सबसे पहले मैं कोफ्तों का आपको बताती हूँ। दोस्तों तरह से ये मैं चॉपर में डाल के और इसको पहले पीस लूँगी मसालों को। दोस्तों मैंने कीमा पीस लिया है, इसमें प्याज, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन वो भी साथ में पीस लिया था, और बाकी ये जो मसाले ये भी हम इसमें शामिल कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सब मसाले मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें बाइंडिंग के लिए दोस्तों, ताकि हमारे कोफ्ते अच्छे बने, तो हम इसमें 2 टेबल स्पून मैं बेसन डाल रही हूँ। अगर आपके पास चने का आटा हो तो चने का आटा भी मिला सकते हैं। तो ये मिक्स कर लेंगे अब हम, और फ्राई पैन को गरम कर लेंगे। जब तक फ्राई पैन मैंने रख दिया है हल्की फ्लेम पे गरम पे, और इसमें हाफ़ कप से थोड़ा कम ऑयल डाल दिया है ताकि ऑयल भी हमारा अच्छे से गरम हो जाए। तब तक हम कोफ्ते बना लेंगे। तो मैं मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसको इस तरह कीमे को लेती जाऊँगी और इस तरह हम करके इसके कोफ्ते बना लेंगे। आप जितने भी साइज़ के बनाना चाहें बना सकते हैं। मैं दोस्तों थोड़े मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। तरह से मैं इसके कोफ्ते तैयार कर लूँगी। सब इसी तरह से मैं सारे तैयार कर लूँगी। ये हमारे 15 कोफ्ते बनके तैयार हुए हैं। अब मैं ये एक एक करके इसमें फ्राई पैन में डाल दूँगी। इस तरह से मैंने फ्राई पैन में डाल दिए बिल्कुल हल्की फ्लेम पे, और कवर करके हम इसे पकने देंगे। मैंने 5 मिनट हो गए इसे कवर करके रखा था, देखिए इस तरीके से मैंने सारे कोफ्तों को पलट लिया है। अब दूसरी साइड भी इसी तरह से हम सेक लेंगे। कवर करके ही सेकेंगे दोस्तों, ताकि कीमा हमारा अच्छे से गल जाए। कोफ्ते हमारे दोनों साइडों से अच्छे से सीखे हैं। और अब मैं इसकी फ्लेम करूँगी बंद, और इसमें कोयले का धुआं दे देंगे। दोस्तों हाफ़ केजी चावल थे, आधा किलो ही कीमा लिया था जिसके कोफ्ते बनाए, आधा किलो ही मैं चावल डाल रही हूँ दोस्तों। और चावल दोस्तों मैंने बासमती हैं, लेकिन घर के जो रोज़मर्रा के पकाते हैं उन्हीं चावलों से मैं बिरयानी बना रही हूँ दोस्तों। एक मैंने बड़ा टमाटर बारीक काट लिया है, 3 हरी मिर्चें बारीक बारीक काट ली हैं, एक बड़ी प्याज वो भी बारीक काट ली है, मिक्स गरम मसाला वो ले लिया है थोड़ा सा, और दोस्तों 1 टीस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है, और 2 टेबल स्पून मैंने बिरयानी का बना हुआ मसाला आता है दोस्तों वो ले लिया है। 1 कप ऑयल डालेंगे हम। 1 कप मैंने ऑयल ले लिया है जो गरम पे रख दिया है, और हल्की फ्लेम करके अब हम इसमें ये प्याज शामिल करेंगे, ताकि प्याज गोल्डन ब्राउन करनी है दोस्तों। प्याज गोल्डन ब्राउन कर लिए, लेकिन इसमें से मैं थोड़ी सी प्याज निकाल लूँगी ऊपर से डालने के लिए इस पर। साथ में अब हम इसमें गरम मसाले डाल देंगे ताकि इनका फ्लेवर भी अच्छे से आ जाए, और अदरक लहसुन का पेस्ट ये भी शामिल कर देंगे। इसको इस तरह से पहले अदरक लहसुन को हम अच्छे से भून लेंगे। टमाटर भी शामिल कर दूँगी अब मैं, और हरी मिर्चें जो ली थी ये भी शामिल कर देंगे, और इन्हें भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। और इसका ये जो मसाला लिया था दोस्तों ये भी इसमें शामिल कर देंगे। मसाले के साथ ये तैयार करेंगे दोस्तों। 1 गिलास इसमें पानी शामिल कर दूँगी। मैंने इसमें 2 गिलास पानी डाल लिया है, और अब मैं इसमें चावल डालूँगी। ये दोस्तों मैंने चावल भिगोए हुए थे वो शामिल कर देंगे हम इसमें। तो चावल को हम इस तरह से मिला लेंगे। इस टाइम पे हम इसका नमक चेक कर लेंगे कितना है। इसमें थोड़ा सा कम लग रहा है, मैं वो इसमें शामिल कर दूंगी। अब मैं इसे कवर कर दूंगी और पकने देंगे चावलों को। इसका पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर मिलते हैं आपसे। दोस्तों ये मैंने बिरयानी में डालने का कलर तैयार कर लिया है। इसमें 1 लेमन का जूस लिया है, और बिरयानी एसेंस के चंद कतरे लिए हैं। इसमें मैंने फूड कलर ले लिया है। बिरयानी में पानी चेक कर लेते हैं। ये देखें दोस्तों इसका पानी ड्राई हो चुका है। इसका पानी और अच्छे से ड्राई हो गया है। तो अब मैं इसमें थोड़ी सी तली हुई प्याज डालूंगी। इसके ऊपर थोड़ी सी तली हुई प्याज हम डाल देंगे, और दोस्तों ये कलर भी मैं इस तरीके से इस पर डाल दूंगी, और इसे कवर करके अब मैं दोस्तों दम पे लगा दूंगी। इसे बिल्कुल दम वाली फ्लेम करेंगे और इसे कवर कर देंगे। तो मैं बिरयानी चेक कर लेती हूँ। मैंने 10 मिनट हो गए इसे दम पे रखी थी। अब देख लेते हैं कि ये कितनी हो गई है, कितनी झटपट बनी है दोस्तों, देख सकते हैं आप।
और ये घर के चावलों से हमने बनाई है दोस्तों। कितना ज़बरदस्त, देखें ये बिरयानी हमारी तैयार हुई है। चावल मैंने रख दिए थे तो देखें बिल्कुल से तैयार है। आपको मैं डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये हमारी बहुत मज़ेदार यमी सी चटपटी बिरयानी बन के तैयारी हुई है। और दोस्तों ये कोफ्ता बिरयानी हमने बनाई है। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो बना के ज़रूर ट्राई करें। मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूला करें। मिलती हूँ अगली नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।